पहली बार मा बनने का एहसास काश मैं देख पाती तुम्हारे चेहरे पर मा बनने की खुशी क्या होती है चल्मा सिखाया तुम्हें हाथ पकड़के कदम से कदम मिलाके और मुझे लगा था कि मैं अपने आप ही चलने लगे हूँ मुझे क्या चाहिए हमेशा मुझे से पहले तुम्हें पता चल जाता था इंजेक्शन तो मुझे लगा था पर दर्द मुझे ज्यादा तुम्हें हुआ था कितनी नींदे घराबगी मैंने तुम्हारी वो रात बेरात जगना और सुबा सुबा उठना जैसे तुम्हारा सारा वक्त बस मेरा ही होकर रह गया था खुद स्कूल में मेरा एडमेशन करवाया तुम्हें पर पहले ही दिन मुझको खुद से दूर भेजने के खया से ही रो पड़ी थी तब कितना समझाया था मैंने तुम्हारी दादी अम्मा बनकर याद है शैतानी ओपर तुम्हारी वो डांत जिसमें प्यार असली होता था और गुस्सा एकदम नकली बुरे सपनी से डरी होई कभी-कभी मैं तुम्हारे अंदर छुप जाती थी पर कभी तुम्हें भी डरी होई देखूंगी ये पता नहीं था जब मैं हाई फीवर में तप रही थी दर के मारे तुम्हारे हाथ पाउं ठंडे पड़ गये थे सिर्फ बुखार ही तो था माँ और एक बार जब DDLG की आप्टिंग करने के चक्कर में जोर से गिरी थी उपर से प्रिंसिपल की डांट कितना रोई थी मैं बॉर्ड एक्जाम में मेरा वो फेल होने का डर और फिर अच्छे नंबर से पास होने की खुशी अरे मुझ से ज्यादा तो तुम ना चुटी थी मां थोड़ी बड़ी होने पर जाने अंजाने मेरे अपनी एक अलग से दुनिया बनने लगी थी तुमसे दूर मुझे ऐसा लगने लगा था कि तुम मुझे समझ नहीं पाते हैं तुमें भी अपनादा आख जगरना और फिर मनाना जबाते हैं आही रहता था दोस्तों के साथ मस्ती मजाक वाली नहीं नहीं यादें बनती गई पर इन सब में मैं एक पुराने दोस्त को कब भूल गई मुझे पता ही नहीं चला मैं अपनी कान की धुन में खोसी गई थी देख नहीं पाई कि कितनी नींदी खराब की तुम्हारी इस बड़ी बच्ची ने ना कभे तुम्हारी फिक्र समझ पाई ना तुम्हारी खामोशी सुंपाई तुम्हे क्या कुछ नहीं दिया मां लाइफ के हर खुच्शुरत मोर पर हाथ दिया मेरा साथ दिया मेरा ख्याल रखा पर पता नहीं आज तुमारी बदमाश बेटी को ये सारी बातें अचानक कैसे याद आ रही है जैसे एक ही पल में सब समझा गया सच में आज मैं सिर्फ मां ही नहीं फिर से एक बेटी बन गई हूँ सौरी मा सौरी मा सौरी मा झाल झाल